भाई मार्केट रिएक्शन भी आए हैं। ओ भाई भीड़ देखो। भाई साहब भाई आवाज गूंज रही है गंदी वाली यार। भाई सब चेक करो यार क्या रिएक्शन आ रहे हैं। भाई टेढ़ी आंखों से कौन देखता है यार इतनी बुरी तरह। भाई साहब चेक द रिएक्शंस। एक्सीलरेट किए इतने सारे लोग देख रहे हैं भाई पूरा खींच दिया तो। भाई माँ कसम यार क्या रिएक्शन हैं। भाई साहब हर एक बंदे की मैंने मुड़वा दिया। भाई साहब क्या रिएक्शंस आ रहे हैं यार। भाई चेक करो आंटी के रिएक्शन। क्यूट आंटी रिएक्शंस भी बना दिया क्या मैंने। भाई साहब दे रहा हूँ भाई रिएक्शन लोग। भाई रिएक्शन लोग परेशान हो गए भाई। रिएक्शन लोग परेशान हो गए भाई। इसने भी देख लिया यार फिर दिल चुरा लिया मेरा यार। इसने नहीं देखना था। अरे ले सारी लौंडियाँ भी देख रही है। ऐसे कैसे यार फिर सारे यार दिल यहीं छूट जाता है यार। फिर उसको वापस घर ले जाने में बहुत प्रॉब्लम होती है। माँ कसम से आंटी डरी। लोग चिड़े पड़े हैं यार। भाई साहब कितनी बड़ी मार्केट है ये। अबे अबे इतना मोटा डॉगी कैसा आ गया। भाई साहब बहुत बड़ी मार्केट है ये तो। अबे भाई आंटी ऐसे मत देखो यार साइलेंट जा रहा हूँ। भाई सब क्या रिएक्शंस आ रहे हैं। अरे यार मार दिया रे आज तो। अबे पुलिस बूथ कहाँ से आ गया। पुलिस तो नहीं है। एक काम तो अच्छा हुआ भाई कॉल छोड़ दी यार। कॉल छोड़ दी ऐसे कैसे। कॉल छोड़ दी यार। कॉल छोड़ दी भाई ये नहीं सह सकता भाई। इतना खुशी इतनी खुशी आज तक नहीं हुई। अरे मैं
दिया नहीं, वरना आंटी को मैं एक झटके में डरा सकता था। जानबूझ के नहीं दिया मैंने, वरना भाई लोग कंप्लेन भी बहुत जल्दी मार देते हैं। भाई साहब ये कहाँ घुसा दिया यार इसने। शायद भाई लोग मेरे कैमरे में घुसे जा रहे हैं, इतना घूर रहे, इतना ज्यादा, जैसे भाई पता नहीं क्या चीज लेके आ गया हूँ मैं मार्केट में। ये लोगों को नॉर्मल रोड पे सुनाई देता तो समझ में नहीं आता, सुनाई देगा तो भाई सब लोगों की रिएक्शन चेक करो उसके बाद भाई चेक करना। भाई फिर आ गए भाई साहब, लोगों की रिएक्शन देखो यार मार्केट में। भाई साहब रे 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 क्या कर दिया। भाई गर्ल्स के तो पूछो मत क्या रिएक्शन आ रहा है भाई, इससे ज़्यादा गर्ल्स मैं नहीं ला सकता भाई कहीं से रिएक्शन के लिए। खूब रिएक्शन दिए भाई मैंने तुमको, फटाफट से सब्सक्राइब कर दो भाई, जल्दी जल्दी बिना टाइम के। हाँ तुम्हें ही कह रहा हूँ जो वीडियो देख रहा है भाई, कर दो यार प्लीज़, कितना रुलाओगे। साइड हुई पड़ी है कि निकलेगा निकलेगा, मैं निकलने को तैयार नहीं। भाई रे रे इतने गंदे रिएक्शन। भाई तक साइड हो गया भाई, उसने कान में ईयरफोन लगा रखा है जब भी भाई साइड हो गया। देख लो आवाज़ कितनी तेज है, तुम मोबाइल में ना पता लग रही होगी, मैं ऐसे बता रहा हूँ भाई, चेक कर लो कितनी तेज हो सकती है। रुक गया दादी यार, ये चल रुक के खड़ा हो गया। मैं डराता नहीं भाई लोगों को, मैं भी पता खूब एक्सीलेटर खींच दूँ तो भाई उससे अगली बार पता है तुम आओगे ना जब भी तुम्हें घेर लिया जाएगा। नॉर्मल रिएक्शन देखो, नॉर्मल भी तो लोग दे रहे, क्या जरूरत है सबको डराने की।